भैया देसी जुगाड़ हमारा। केबल तो टूट गई, सेट नहीं डलवा रहा है केबल। ऐसा जुगाड़ करके इमरजेंसी में आप किधर भी जैसे भी किधर तक ले जाएंगे। एक्सीलेटर केबल टूटने के बाद एक्सीलेटर केबल खींच के बाहर निकाल लो और साइड में बांध दो, तो उसका ऐसे इधर बांध के